एक बार एक तितलियों सा रंगीन तोता था जिसका परिवार तो था पर घर नहीं था। उड़ते उड़ते वो रेगिस्तान पहुंचा। वहां उसे सिर्फ गर्मी और रेत ही दिखी। तोते ने जंगल से एक छोटा पौधा लाकर रेगिस्तान में लगा दिया। धीरे धीरे उस पौधे से कई पेड़ उगे और पूरा रेगिस्तान हरा भरा जंगल बन गया। अब तोता अपने परिवार के साथ उसी जंगल में रहने लगा। अब उसके पास घर भी था और खाने को ढेर सारे फल भी। ऐसी कहानी सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।